मुस्कुरा के फरमाया के ज़ालिमों से आगे। وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. صدق الله العظيم. حضور پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. استیج پہ تشریف فرما حضرات علماء کرام اور حفاظ عظام، میرے تمام دینی و ایمانی بھائیوں اور پردہ نشین میری مائیں اور بہنیں، ابھی آپ حضرات حضرت مولانا مطیع الرحمان صاحب ندوی دامِ براہ خاتون کا بڑا قیمتی بیان سنا، اور حضرت مولانا مفتی جمال صاحب قاسمی دامِ براہ خاتون کا مختصر وقت میں بڑا قیمتی اور جامع بیان سنا. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے بیان کے بعد مشاعرہ ہے، بھائی کوئی صاحب جانے کی کوشش نہ کریں، بیان کے بعد مشاعرہ ہے. اعلان کر رہا ہوں کہ کوئی جائے نہ، بیان کے بعد مشاعرہ ہے. بہت جلدی اپنا بیان ہم ختم کر دیں گے. آنکھیں آپ کی ٹک ٹکی لگی ہوئی ہے، کتنی جلدی مولوی صاحب جائیں اور بھیا مشاعرہ شروع ہوئے. ابھی لوگ پھنسائے بیٹھے ہیں، ہم لوگ انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کم سو رہا ہوئے کچھ ہم لوگ سن لیں. اور مولانا لوگ باری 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 آ رہے ہیں، لگ رہا ہے مشاعرے کا نمبر نہ آئے گا کیا. بھائی آپ لوگ خاموشی کے ساتھ بیٹھیے، تھوڑی دیر کڑوی کفیلی میری بات بھی سن لیجیے، پھر انشاءاللہ آپ مشاعرہ سنیں، پوری رات سنیں، اتنی دیر تک سنیں کہ صبح میں فجر کی نماز چھوٹ جائے. ایسا سننا کہ صبح فجر کا مطلب نہ ہو، 4 بجے مشاعرہ ختم ہو جائے اور 5 بجے اذان ہو جائے، آپ 4 بجے بستر پہ چلے جاؤ اور اذان کے ٹائم گھر گھر سوتے بھی نہ ہو. جلسہ کامیاب ہو گیا، پورا مجمع کامیاب، سب جنتی. جتنے لوگ سنے آ رہے ہیں سب جنتی ہو گئے، سارے گناہ سب کے بخش دیے گئے. بھائی آپ لوگ خاموشی کے ساتھ بیٹھیں، انشاءاللہ بہت جلدی مشاعرہ شروع ہونے والا ہے. یہ جگہ جو ابھی خالی پڑی ہے، اب بھی بھری ہے، ابھی نہیں، ابھی تھوڑی دیر کے بعد بھر جائے گی. ہم لوگ بلاتے ہیں لوگ نہیں آتے ہیں، لیکن ابھی ان شاء اللہ یہ جگہ یہ پر ہو جائے گی. پورے پاک اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. یہ مشاعرہ ہم بھی سنا دیں. رحمتوں کی بارش ہے، رحمتوں کی بارش میں ذکر مصطفیٰ ہے، رحمتوں کی بارش میں ذکر مصطفیٰ ہے، رحمتوں کی بارش میں ذکر مصطفیٰ ہے، رحمتوں کی بارش
कर्पूर की धरती भी नूर में नहाई है। हम जाने श्री आरुष जग रहे अकबरपुर की धरती भी नूर में नहाई है। रहमतों की बारिश में जिक्र मुस्तफाई है। अकबरपुर की धरती भी जात मुस्तफा जब से इस जहां में आई है। जात मुस्तफा जब से इस जहां में आई है। वजद में परसते हैं झूमती खुदाई है। वजद में परसते हैं झूमती खुदाई है। और देख कर फरमाए देख कर शहदी को आमनाए कहती थी। देख कर शहदी को आमनाए कहती थी। देख कर शहदी को आमनाए कहती थी। दो जहान की दौलत मेरे घर में आई है। दो जहान की दौलत मेरे घर में आई है। हजरत कलीमुल्ला दूर तक गए हजरत कलीमुल्ला दूर तक गए लेकिन हजरत कलीमुल्ला दूर तक गए लेकिन मेरे कमली वाले की अर्श तक रसाई है। मेरे कमली वाले की अर्श तक रसाई है। जिसकी ठोकरों में है ताज के सरो किसरा। जिसकी ठोकरों में है ताज के सरो किसरा। उस नबी अकरम का बिस्तर एक चटाई है। उस नबी अकरम का बिस्तर एक चटाई है। रहमतों की बारिश में जिक्र मुस्तफाई है। नूर में नहाई है। में इसलिए पढ़ दिया ताकि आपका सुनने का मूड बन जाए। बाद बंदवा मूड में बन बाद बंदवा मूड नहीं बनता है। काम न काम करने का मूड बनता है न कहीं जाने का मूड बनता है। आज मैं बता रहा हूँ यार आज मूड नहीं आज मूड नहीं। तो कहीं ऐसा ना हो कि आज आपका मूड सुनने का ना हो कि हटाओ कहा सुन आज मूड नहीं चलते। माशाल्लाह ये जलसा दस्तारबंदी हुफ्फाज़े किराम के सर के ऊपर अभी पगड़ी बंदी
आपने एक पगड़ी को देखा, एक जिम्मेदारी सौंपी गई। बहुत बड़ी जिम्मेदारी, ये साफा, ये पगड़ी जो बांधी गई है ताकि आपको ये पता चल जाए कि ये बच्चा हाफिज कुरान, ये बच्चा हाफिज कुरान। मैं मुबारक देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ इन हाफिज कुरान के माँ बाप, और मैं मुबारकबाद देता हूँ इन हाफिज कुरान के उस्ताद, मदरसे के जिम्मेदारों को, मौली साहब को, मेहनत के साथ और मशक्कत के साथ आया है। आपने ताउन किया, आपने चंदा दिया, आज ये मेहनत ये रंग लाई। आपने अपने आप को देखा बच्चों के सरों पर पगड़ी बांधी, एक जिम्मेदारी सौंपी गई। लेकिन एक बात हाफिज़े कुरान लोग सुन ले, ये हाफिजी तो हो गए, हाफिजी तो बन गए, लेकिन हाफिज बनने के बाद हाफिज बाअमल होना चाहिए। हाफिज हो बाअमल हो। हमने तो देखा है बार बार हाफिज लोगों को है हाफिज जी मैच खेल, हाफिज जी है नाच देख, हाफिज जी है अजान हो रही है नमाज नहीं पढ़ते, मैं हाफिज हूँ। हाफिज कुरान का बड़ा मकाम, बड़ा मर्तबा है। सर के ऊपर जो पगड़ी बांधी गई और इनके ऊपर पगड़ी बंधी, इनके माँ बाप के ऊपर वो जन्नत, जन्नत में एक ताज सर के ऊपर रखा जाएगा। लोग कहेंगे या अल्लाह ये कौन सा बंदा है, आवाज आएगी ये अपनी औलाद को इसने हाफिज कुरान बनाया, हाफिज कुरान तय करो, इतना बड़ा मजमा है, तय करो अल्लाह ने हमको अगर औलादे दी है, चार पांच छह औलाद है नहीं, चार पांच तो कम से कम एक औलाद को हाफिज कुरान आने में इंशाल्लाह हीरो तो हम बना लेते हैं, हराम खोर भी हम बना लेते हैं, हम नचनियों बना लेते हैं, डीजे बजाने वाला बना लेते हैं, डांस करने वाला बना देते हैं, आलिम और हाफिज बाप बाप लोग शिकायत करते हैं, अरे हाफिज बना का है का कमाएंगे का खाएंगे का बच्चों को खिलाएंगे, चंदा मांगे भूमि चंदा चंदा आप भी बना दे चंदा। लोगों के जहन में बात बसी हुई है, लोग कहते हैं इस बात को, आप तो इधर न कहते हैं, हम लोग कहते हैं। ये मदरसे गांव गांव में जो मदरसे चल रहे हैं, ये मकतब की शक्ल में चल रहे हैं, कल अल्लाह का रसूल का दर्स दे रहे हैं, ये मदरसे बाकी हैं, हम बाकी हैं, इल्म बाकी है, दीन बाकी है। दिन ये मदरसे खुदा न खास्ता ये मदरसे न होंगे, न हम बाकी रहेंगे न दीन बाकी रहेंगे।
कोई निकाह पढ़ाने वाला न मिलेगा, नमाज जनाजा पढ़ाने वाला न मिलेगा। ये मदरसों की देन है, ये मदरसों की बरकत है जो आप चारों तरफ देख रहे हैं। ये टोपी, ये कुर्ता, ये दाढ़ी वाले, अस्सलाम वालेकुम, अब ये अस्सलाम वालेकुम, मदरसों की देन है, ये मामूली नहीं है ये लोग। और इनका बड़ा मकाम है, बड़ा पावर है, पावर नहीं पावर है, इतना बड़ा पावर है। हाफिज जी ये गरीब आदमी, हाफिज जी साइकिल से चलते हैं, मेड़गाड़ो नहीं हुए, साइकिल में मेड़गाड़ भी नहीं है। और बेचारे हाफिज जी है, है हाफिज जी चल रहे साइकिल से, पावर कितना है। जो पावर डॉक्टर को नहीं है, इंजीनियर को नहीं है, और प्रधान को नहीं है, नेता को नहीं है, बड़े बड़े अमीर कबीर को नहीं है, करोड़पति को नहीं है, हाफिज जी को पावर नहीं है। बच्चा बीमार हो जाए, नजर लगी है, आसेब है, या पेट में दर्द हो रहा है, इसको बुलाओ, इसको बुलाओ। अठानी को नहीं हो, अठानी को बुलाओगे उधर को जोड़ लो, देखो अठानी प्रधान हाफिज को बुलाएगा, ठेकेदार अभी जी को बुलाएगा, अभी दर्दे से हो रहा है, दर्दे से है, खल्लासी का जब पानी पीएगा तो कब होगी। अडानी बोलिए, अडानी नेताजी ठेकेदार होंगे अभी लगे जाऊं, ये बांधो सुनो गांव खोलकर। हाफिज जी ये मौलाना, ये हाफिज इमाम है, पीछे है ये जो मुक्तदी, पीछे जो मुक्तदी है वो क्या है, अमीर कबीर आदमी, बड़े लोग हैं, करोड़पति लोग हैं, डॉक्टर है, इंजीनियर है, बाबू जी है। आप ये गरीब आदमी उन्हें कहीं नहीं है, अभी अब जो आप जी गा रही है अल्लाह अकबर, अब पीछे चाहिए तो ये था भैया, हम गरीब आदमी हैं, पीछे वाले करोड़पति है, हमने 5,000 तनखा है, इनके 80,000 तनखा है, आवाज पहुंचे ना, अल्लाह अकबर, पीछे मुख्यमंत्री अल्लाह अकबर। अब चाहे ही बड़ी सूरत पर है, चाहे छोटी सूरत पर है, यू ना कहीं तक कहता हो, हम बड़े आदमी हैं, जल्दी आ जाइए, लखनऊ जाना, जल्दी आ, हम देखे यार, हम भी बिना रहे, देखते हो, ठेकेदार हो अपने घर के हो, ये ठेकेदार हो गए घर के हो गए, जमींदार हो गए अपने घर के हो गए, लखपति करोड़पति हो गए घर के हो गए, जहाँ जहाँ सुनो थो, हंसे हो, आगो, क्या पावर है यार, क्या पावर है, इमाम के पहले रुकू नहीं कर सकते हो, जल्दी है तो बिना होगी नमाज, इमाम से पहले सजदा नहीं कर सकते हो, सजदे से पहले सर नहीं उठा सकते हो, और अगर ज्यादा जल्दी उठा लो तो नमाज होगी, नमाज
इमाम की इल्तिजा कर रहे हो, जा नहीं सकते हो। अजय बात और है, इमाम साहब अगर जल्दी नमाज पढ़ाते तो मुस्तदील बहुत खुश होते हैं। हाफी जी बढ़ जाती है, जल्दी नमाज पढ़ाते तो सब खुश। हाँ, और अगर जान जाओ बड़ी सूरत पढ़ो, इत्मीनान से रुको सजदा करो और पीछे मुकद्दी वो जल्दी माने है नियत और सोचे बस सोच क्या रहे हैं। जब रुकु करेगा तब रुकु करोगे, सजदा करेगा सजदा करोगे, जब सलाम फेरेगा तब सलाम फेरोगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जल्दी दे भाग जाओ, बारो भाग जा, बारो वो भी नहीं मांगा था, तुम मांगा भी हो जाएगी। हाँ मांगो तुमको, अरे इमाम साहब जरा लंबी दुआ मांगते, पीछे लोग बात बात तो भाग देते और बार बार बोलते हाथ धो, दिल नहीं लग रहा है उनका, बातें गलत नहीं कहता हूं। इमाम का पावर, ये आलिम का पावर मिला है, ये हाफिज को पावर मिला है, ये किसी को नहीं है पावर। इल्म सीखो, कुरान को पढ़ाओ, कुरान को लगने भी नहीं फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में बेहतर वो है जो कुरान को सीखे दूसरों को सिखाए, कुरान को पढ़े दूसरों को पढ़ाए। नबी का फरमान सुनो, नबी का फरमान है तुम में बेहतर वो है जो कुरान को पढ़े दूसरों को पढ़ाए। कुरान पढ़ाने वाला वली, कुरान का पढ़ाने वाला वली, हदीस का दर्श देने वाला वली, ये मामूली नहीं है, कदर नहीं हमारे अंदर, बात अलग है। चंदा अगर मांगने आ जाए मौला साहब, बाबा लोग चंदा हो चंदा धंधा बना है, चंदा ना धंधा, ये इनके जिगरे हैं, आपके बच्चों को भी पढ़ाते हैं, हाफिज और आलिम बनाते हैं, कुरान भी पढ़ाते हैं और चंदा भी मांगते हैं। चंदो मांग गए तो ये मेरे को पढ़ा गए, खुश आई तुम चंदा चंदा। अच्छा बताओ, ये चंदा मांगने के लिए अगर आपको दे दिया जाए रसीद तो जाओ मांग लो, कई साल की बात है, हम पढ़ाते थे मदरसा हमारे यहाँ में, वहाँ पे धंधा करने गए, एक गांव है अपने इलाके में, तो मैं गया खुद अपनी अपनी बता रहा हूँ, गया धंधा करने, दरवाजे के उधर पहुँचा जो बूढ़ी अम्मा खड़ी थी, तो बूढ़ी अम्मा से मैंने कहा कि अम्मा चंदा दे दो, अम्मा मदरसे का चंदा, अम्मा मैं चंदा दो, अम्मा कहा था हट्टा कट्टा से घूमत हो हमारे बोल हट्टा कट्टा से घूम रहे हो, तो हमने कहा हम अपने लिए नहीं मांगे हैं, मदरसा मदरसा चंदा मदरसा, अल्लाह जाने वो गुड़िया बनी थी, बार बार हम मदरसा मदरसा कही चंदा और वो गुड़िया यही कहे बार बार, टंपर तो बाबा की लड़ाई रसीद फाड़ फूल, लेकिन हाँ हाँ कौन ये कोई रसीद सुनेगा, ये उलमा सुनेंगे
ये गुफान सुनेंगे, ये आलिम और हाफिज सुनेंगे, कौन सुन सकता है? और अगर आप के साथ ऐसा हो जाए तो बोलो, अगर आपके साथ ऐसा कोई कह दे कि हट्टा कट्टा ऐसे चले जाए तो कहां नहीं पाते हो, कहां भी नहीं होते, कहां भी नहीं ये करोगे, और ये तो सुनो, ये तो रसीद लेके हो मौलाना साहब, तो ये रसीद पकड़ो, ये रसीद पकड़ो, मदरसा मदरसा चले जा बाहर बंद हो जाए, चले ये बस की बात नहीं, अपने मोर हो ये उलमा है क्या मकाम है। हम मांगने वालों को हमारी मस्जिद अल्लाह का घर है और मदरसा तय करो कि इंशाअल्लाह मदरसों को चलाएंगे, वक्त लगे तो वक्त लगाएंगे, माल की बाजी आए माल की बाजी लगाएंगे, पैसे भी हम बच्चों को पढ़ाएंगे, बच्चों को जाहिल न बनाओ, अगर जाहिल बनाओगे बच्चों को कयामत के दिन आपसे पूछ होगी, अब्बा हो ना उससे पूछ होगी, अम्मा से पूछ होगी, और अब्बा से पूछा जाएगा, अम्मा से पूछा जाएगा, इल्म का सीखना फर्ज है, फर्ज इल्म का सीखना क्या है, इतना इल्म सीखो कि हराम और हलाल की पहचान, इतना इल्म हर आदमी सीख ले कि हराम और हलाल की पहचान हो जाए। मुफ्ती होना कोई ये जो कोई फर्ज नहीं है, मुफ्ती होना कोई फर्ज नहीं है, नहीं आलिम हो सके कोई फर्ज नहीं है, लेकिन इल्म का सीखना, इतना इल्म सीखना इससे हराम और हलाल की पहचान हो, ये फर्ज है। न हमें तहियात याद, न हमें गुरु शरीफ याद, न हमें दुआए कनूत याद, न हमें कलमा याद, न हमें गुस्ल के फर्ज याद, न हमें वजू के फर्ज याद, याद क्या है, नमाज में क्या पढ़ना चाहिए नहीं याद, नमाज में क्या पढ़ना चाहिए नहीं याद, बाप वालों को देखा नहीं पढ़े थे अरे चुप्पे खड़ा है, जानते हैं याद नहीं मिला, खामोश हो रहे याद नहीं है, जमात वाले ये जगह मुजाकरा कर रहे थे और मुजाकरा में एक बाबा बैठे थे, तो बाबा से जमात वालों ने मुजाकरे में पूछा कि बाबा बताओ उसमें कितने फर्ज है, बाबा उसमें कितने फर्ज, बाबा ने कहा पांच छह फर्ज है, पांच छह फर्ज है, बारह है या तेरह है, तो कहा कहीं अच्छा सत्रह अठारह है बस, जानते हैं कि हम जाने हैं उसमें सत्रह अठारह था, एक आदमी बगल में बैठा था, धक्का दिया और कान के पास मुंह ले गया, आहिस्ता से कहा बाबा के कान में, उसमें क्या
की बाबा गुस्साए बाबा गुस्साए पहले ने ये मौलाना 17-18 को तो मानता नहीं तो पीर पे कैसे मान जाए पैदा कहाँ हुई लोग अरे बाबा हाँ पैदा हो गया कहा रहे जब 17-18 नहीं मानता है तो तीर पे कैसे मान जाए चकबंदी या नसबंदी या अरे बोलो मुकदमा या मामला या साबिया नहीं याद है जो उसके फर्द नहीं याद दुरूद शरीफ नहीं याद अलहम्द नहीं याद अत्तहियात नहीं याद दुआए कुनूत नहीं याद दुरूद शरीफ नहीं याद सला नहीं याद तय करो कि इंशाल्लाह याद करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह तो ये हाफिज़ कुरान का बड़ा मकाम इनका इतना बड़ा मकाम है कि कल कयामत के दिन जन्नत में इनको हुक्म होगा बंदे कुरान पढ़ता जा जन्नत के दर्जों पे चढ़ता जा कुरान पढ़ता जा जन्नत के दर्जों पे चढ़ता जा अब ये शुरू करेगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुराने करीम की पहली आयत क्या है कहा है वो जान जाओ अच्छा जाना दुआ दो कुराने करीम की पहली आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला हाफिज़े कुरान शुरू में बा है बिस्मिल्लाह आखिर में मिनल जिन्नत वन्नास बा और सीन एक में मिला दो दोनों को बा और सीन को दोनों को एक में मिला दो क्या बनेगा बस यही तेरी जन्नत बस यही तेरी जन्नत कुरान पढ़ता जा जन्नत के दर्जों पे चढ़ता जा पढ़ता जा चढ़ता जा पढ़ता जा चढ़ता जा पढ़ता जा चढ़ता जा वही तेरी जन्नत जहाँ कुरान करीम मुकम्मल भासे भालू भासे गधा क्या कहा रही आराम नहीं पता नहीं पढ़ना सारे वही भासे कबूतर भासे औरत औरत मैं नहीं कहता हूँ और जो लोग ये पढ़ेंगे कुरान नहीं पढ़ेंगे कुरान नहीं पढ़ेंगे यही पढ़ेंगे माँ बाप का इंतकाल हो गया भाई का इंतकाल हो गया बीवी का इंतकाल हो गया कहीं नहीं कोई पढ़ते रुक दे कोई पढ़ते रुक सो जब पढ़ना ही मौसियों का वादे भालू सवा पहुंचे पढ़ा ही नहीं हमने हम पढ़ेंगे क्या सूर्य यासीन कब्रस्तान में गुजरा करो सूर्य यासीन पढ़ता हुआ निकल जा सूर्य यासीन पढ़ता तू कब्रस्तान चल के निकल जा अगर तेरा अमल सही है और तू नेक आदमी है सूरह यासीन शरीफ के पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला 40 दिन तक उस कब्रिस्तान में अज़ाब नहीं याद है हाफिज का याद है मौलाना तो ठेका लिए है हाफिज ही ठेका लिए है बुलाओ कुरान खानी कराओ उम्र गवाह है जुआरी जुआरी मर गवाह शराबी मरा जुआरी मरा हराम खोर मरा मौलाना साहब सलाम अलैकुम कितने लड़का पढ़ा था तुम्हारे मदरसा सबकी दावत तुम्हारा दावत बाबा खैर
कारखानी है पढ़ के बस देना जहन्नम चला।